Hello everyone. देखिए, today we are going to learn about things we see in the house. Yes, हमारे घर में कौन-कौन सी चीजें होती हैं? आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे. Our house is so big. हमारा घर इतना बड़ा होता है. हर रूम में अलग-अलग चीजें रखी जाती हैं. ऐसा नहीं होता है हम किचन के अंदर सोफा रख लेते हैं, सोफा अवन जो है वो हॉल में रख लेते हैं, वॉश बेसिन जो बेडरूम में रख लेते हैं, बेड जो है वो बाथरूम में रख लेते हैं. सो एवरी रूम हैज गॉट स्पेसिफिक थिंग्स विच आर टू बी केप्ट देयर ओनली. ओके, दैट इज वी नीड टू कीप थिंग्स ऑन देयर प्रॉपर प्लेस. सो लेट्स लर्न द नेम्स ऑफ थिंग्स वी हैव इन ईच रूम वन बाय वन. The first room which we come across is the drawing room. Drawing room means the room where our guests come and sit. जहाँ हमारे guests आके बैठते हैं, हम उनके साथ बातें करते हैं. That is called the drawing room. So what do I usually have in my drawing room? Yes, I've got a wall clock. मेरे drawing room में clock होता है. I have a floor lamp. सोफे के आसपास अक्सर हमारे पास lamps होते हैं. Paintings usually on the walls. हमारे घर walls पे paintings होती हैं. We have got curtain rod with curtains around. हमारी खिड़कियों पे curtain rod लगी होती है और उसमें curtain भी टंगे होते हैं. We have got family pictures on the shelves. हमारे shelves पे family pictures होते हैं. We have book rack. We have got bookcase. We have got sockets where we plug in things. Then we have got a beautiful sofa or couch on which cushions are kept, जिसके ऊपर cushions रखे होते हैं. And we usually have chairs with sofa, and that is, you know, they are with arms or without arms. जो arms के साथ होते हैं उन्हें बोलते हैं arm chair. जो बिना arms, मतलब जहाँ पे हम हाथ टिका नहीं सकते, they are just called chairs. Then we have got coffee table, or you can say tea table, where we put, you know, जब guest आते हैं, we put things on the table to serve them with snacks or tea or coffee. And we usually have a carpet on the floor. हमारे floor पर एक अक्सर carpet बिछा हुआ होता है. And जमीन को हम क्या कहते हैं? फर्श को हम क्या कहते हैं? We call it floor. Then we have got a stand, okay, where we put our television. It could be on stool or it could be a cabinet also. Cabinet भी हो सकता है. देखिए, इस picture में आपको TV क्या दिख रहा है? Cabinet के ऊपर दिख रहा है. और इस वाले first picture में TV कहाँ दिख रहा था आपको? Stool के ऊपर दिख रहा था. So you can have your television on the stool or on the cabinet. See, you can see pictures over here. You have got a lamp over here. Then you've got a sofa here, you've got chairs here, you've got carpet here. So these are the things we usually have in our drawing room. And you should learn these names. आपको इन चीजों का नाम पता होना चाहिए. Sofa, armchair, coffee table, carpet, floor, television, clock, curtain rod, painting, pictures, socket. Okay, so these are the basic names that you should always know about the drawing room. Now we come to the kitchen. Kitchen yani jahan pe meri mummy mere liye pyara pyara behtareen taste wala khana banati hai. Okay, so sabse pehle what do we have in the kitchen? We have got lots and lots and lots and lots of cabinets. हर जगह हमारे पास क्या होते हैं? बहुत सारे कैबिनेट, या हम उनको कह सकते हैं कबर्ड. क्या कह सकते हैं उनको? कबर्ड. देन यू सी आई गॉट द प्लांट्स अराउंड. प्लांट्स बाहर किचन में रहते हैं तो हमारा किचन जो है बहुत अच्छा लगता है. सो वी हैव गॉट पॉट प्लांट्स. यूजुअली दे आर पॉट प्लांट्स. देन वी हैव गॉट लाइटिंग्स. रोशनी किचन में अच्छी होनी चाहिए ताकि मम्मी को सब्जी का कलर और दिखता रहे कि मामा वेजिटेबल कैसे बना रहे हैं. सो यू गॉट नाइस लाइट्स. एंड कैन यू सी दिस? वाओ, दिस ह्यूज साइज थिंग. यस, दैट इज कॉल्ड द फ्रिज और रेफ्रिजरेटर. क्या कहते हैं हम उसको? फ्रिज या रेफ्रिजरेटर. फ्रिज के अंदर एक पोर्शन होता है जहां पे हम आइस जो है जमाते हैं या सब्जियां फ्रीज करके रखते हैं, उसे बोलते हैं फ्रीजर. क्या कहते हैं? फ्रीजर.
Then we have got something where we can toast our bread. Yes, that is called the toaster. क्या कहते हैं उसे? Toaster. Then we have got a mixer. मिक्सी, जहाँ पे जो मम्मी है हमारी सब्जी के लिए, ग्रेवी के लिए जो भी मिक्स करें. यस. और उसके बाद क्या है हमारा? यस, वी हैव गॉट टी और कॉफी मेकर. और हम वो किस में बनाते हैं? वो केटल में बनाते हैं. केटल यानी क्या होता है? एक केतली के शेप का वेसल जिसके अंदर हम चाय कॉफी बनाते हैं, और उसका जो मुंह अलग से निकला होता है ताकि हम उसको इजीली पोर कर सके. एंड देन नेक्स्ट टू द फ्रिज यू सी दिस थिंग? यस, दैट इज अ माइक्रोवेव. माइक्रोवेव मतलब जिसमें खाना जल्दी से पक जाए, और हमें जब हमें जल्दी घर जाना होता है, फटाफट हमें कहीं खाना गर्म करना होता है या पकाना होता है या बेक करना होता है, तो माइक्रोवेव बहुत हेल्प करता है. एंड देन यू कैन सी वी हैव गॉट सिंक. सिंक किस लिए होता है? ताकि मम्मी वहां पे वेसल्स धो सके या वेजिटेबल्स और फ्रूट्स धो सके. और देखिए नीचे कितनी सारी ड्रॉज है, कैबिनेट ड्रॉज. ये ड्रॉज होती हैं ताकि हम अपने यूटेंसिल्स यानी बर्तन जमा के अच्छे से रख सके, जैसे प्लेट, ग्लास, मग्स, बोल्स, ये सब उसमें काम आता है. और आप ये देख रहे हैं, ये इसे हम कहते हैं हब, किचन हब. ठीक है, किचन हब में क्या करते हैं हम? किचन हब में मम्मी जो है गैस भी होता है, उसके 4 to 5 बर्नर्स होते हैं जिसमें मम्मी कुकिंग करती है. और आप ये देख रहे हैं, यस दिस इज व्हाट, दिस इज दी कुकिंग ड्रॉज, जिसके अंदर अवन होता है, ग्रिलर होता है. यस, यू कैन ग्रिल थिंग्स हियर, यू कैन बेक थिंग्स हियर. तो एक ये भी आजकल जो है किचन यूनिट्स में हमें मिलते हैं. देन यू हैव गॉट वॉशिंग मशीन. आजकल घरों में जो है वॉशिंग मशीन कहाँ रख दी जाती है? अंदर किचन में, ताकि मम्मी जो है खाना बनाते बनाते अपनी वॉशिंग भी कर लें. और आपको फ्लोर तो पता है, जमीन यानी फ्लोर. देखिए हमारी टाइल्स जो है किचन की, दे शुड बी रियली नीट एंड क्लीन. सो दिस इज द फ्लोर. एंड देन देखिए यहाँ पे जो है वी हैव गॉट द किचन टेबल. किचन टेबल मतलब जहाँ पे आप चाय कॉफी पी सके, यू नो व्हेन यू आर इन अ हरी. मम्मी जल्दी से ब्रेकफास्ट रेडी करती है तो फटाफट यू कैन हैव योर स्नैक्स एंड देन रन अराउंड. और उसको आप डेकोरेट भी कर सकते हैं. यू कैन हैव अ फूड बाउल देयर, यू कैन पुट अ टेबल क्लॉथ देयर. यस, यू कैन अरेंज द वे यू लाइक. और यू कैन हैव अ टेबल एंड चेयर ऑल्सो. अगर आपके पास किचन टेबल नहीं है, फिक्स्ड किचन टेबल नहीं है, प्लेटफॉर्म नहीं है, तो आप वहां पे वुडन चेयर भी रख सकते हैं. सो देयर आर सो मेनी थिंग्स यू शुड नो, बट द बेसिक वंस इज लेट्स रिवाइज द मेजर वंस. वन इज द फ्रिज और रेफ्रिजरेटर विद द फ्रीजर, जहां पे आप सब्जियां फ्रीज करते हैं. Then you've got the kitchen hub where you cook. You've got toaster where you toast your bread. You've got kettle to make tea or coffee. Then you've got sink to wash vegetables or to wash your dishes. Then you've got microwave to heat up your food. You've got cupboard where you can stack up your jars, जहाँ पे आप अपने jars रख सकते हैं. And then you have got, you know, a washing machine where mommy can quickly wash her clothes. It is not necessary ke sabhi ke kitchen mein washing machine ho. It depends on each family. So these are the things you should really be acquainted. Words jo hai, they are very common and you should know them. The next room we come across is the dining room. Jo agla room hum dekh rahe hain, that is the dining room. डाइनिंग मतलब जहाँ पे हम अपना खाना खाते हैं. यस, वहाँ पे टेबल होती है, वहाँ चेयर्स होते हैं, और हम उसको बेहतरीन या ब्यूटीफुल बनाने के लिए कुछ और चीजें रख के उसे डेकोरेट भी कर सकते हैं. लेकिन बेसिक चीजें क्या होती है? बेसिक चीजें जो होती है उसमें से जो मेजर है वो है टेबल. टेबल होना जरूरी है. टेबल के बाद चेयर होना जरूरी है. टेबल को हम कवर कर सकते हैं टेबल क्लॉथ से, और टेबल क्लॉथ के जो ऊपर है हम उसके ऊपर वहां नैपकिन रख सकते हैं, ताकि अगर हमें हाथ पोंछना हो. वी हैव अ प्लेट एंड वी गॉट 2 टाइप्स ऑफ प्लेट. वन इज द साइड प्लेट एंड वन इज द डाइनिंग प्लेट. मतलब एक क्वार्टर प्लेट होती है, छोटी होती है, और एक बड़ी प्लेट होती है. एंड देन कम्स अ सर्विंग डिश या सर्विंग बाउल्स कह सकते हो, जिसमें मम्मी खाना रखती है.
वो ढक्कन वाली होगी तो विद लिड और बिना ढक्कन की होगी तो विदाउट लिड। देन यू हैव गॉट ग्लास, आपके ग्लास पानी पीने के लिए, जी हाँ आपके पास ग्लास होते हैं। हम कई मम्मी लोग तो बीच में कैंडल रखते हैं, कोई अचार रखता है, वो कोई स्पून स्टैंड रखता है। तो इट डिपेंड्स ऑन एवरीबॉडी कि आप अपनी डाइनिंग टेबल पे क्या चीजें रख के उसे क्या चीजों के साथ डेकोरेट करना चाहते हैं, या अपनी यूटिलिटी और इजी कंफर्ट के लिए आप कौन सी चीजें रखना चाहते हैं। जैसे इन्होंने यहाँ फ्रूट बाउल रखा है, चीज कटलरी, कटलरी यानी छुरे, छुरी, चम्मच, फोक, स्पून, टीस्पून, टेबलस्पून, ये सारी चीजें इन्होंने ड्रॉज में रखी, और कोई लोग जो है वो बीच में टेबल पे भी रखते हैं। ये आप सेंटर में रख सकते हैं। So these are the basic things we usually have in our dining room. So can we revise? Yes, we should have a table, we should have a table cloth, we should have chairs, plates on them. Plates could be full plate and quarter plate. Yes, you should have a napkin, you should have a mat, क्योंकि mat जो है, you keep the plate on the mat. You have got glass, you have got bowl with lid and bowl without lid. Then you have got dining chairs. Dining chairs मतलब खाने खाने वाली कुर्सियाँ, simple chairs भी होती है, dining chairs भी होती है। और जो बच्चे छोटे होते हैं ना, उनके लिए हम लोग रखते हैं high chair, ठीक है? Then comes we are done with, so yes, glass. Then you've got spoons, you've got knife, you've got fruit bowl, you've got salt and paper bottles, छोटी छोटी shakers होती है salt और paper. You can put salt and pepper. Pepper yani kali, salt yani namak. Ye usually ye things hame apni dining table pe milti hai. The best place in our house is our bedroom. Yes, bedroom is a place where we can rest when we are tired. Jab hum bahut thak jate hain to bedroom ek jagah hoti hai jahan pe hame bahut acha lagta hai, taaki kyunki wahan hame bahut achi neend aati hai. आती है कि नहीं? आप लोग सोते हो कि नहीं? हाँ, मैं तो बहुत सोती हूँ, मुझे तो बहुत नींद आती है, बहुत बड़ी बड़ी होती है। I've got big big windows. Yes, do you have windows? Yes, you have windows. और windows के ऊपर for sure curtains होते हैं। Curtains किस पे लगे होते हैं? Curtain rod पे लगे होते हैं। Then usually we have got shelves जहाँ पे हम अपनी books या अपना छोटा मोटा कोई भी सामान जो हमको regular उस पे यूज होता है वो रखते हैं। So we could have a bookshelf. Then we have got a desk जहाँ पे हमारा computer रखा होता है. Then maybe we have got a chair too जहाँ पे हम अपना chair रख, computer को चलाना है, बैठना है, we have to do some work, we have to do some reading. So we sit on the chair and do the reading part of it. Usually we have got armchair to relax. अगर हमको थोड़ा सा relax करना है अपने room के अंदर, तो we have got armchairs, we have got beautiful carpets और rugs under the bed. हमारे बेड के नीचे we have got nice rugs, bedside tables. Every bed usually has a bedside table. Bedside table इसलिए होता है ताकि वहाँ अगर हमें नींद आ रही है, reading कर रहे हैं, तो अपने book या अपना mobile जो भी है या night lamp रखा हो, ताकि अगर हमें रोशनी चाहिए, tube light बंद कर दिए, lamp की रोशनी से हम book पढ़ सकें, अपने mobile देख सकें. And we are going to bed. When we are going to bed, we put it on the bedside table. Then we have got some cushions. Cushions के बगैर bed तो अच्छा लगता ही नहीं है. Then we have bed spread. Bed को cover करने वाली sheet को हम क्या बोलते हैं? Bed spread. जब हम सोने जाते हैं, we usually remove the bed spread. क्योंकि उसके ऊपर दिन भर की जो dust है या कुछ भी धूल होगी, वो bed के साथ निकल जाए. Then we have got a clean sheet. See, this is the clean sheet. हमने bed spread हटा दिया है. We have got a clean sheet. Yes, to lie down. And then we have got pillows. Cushion के पीछे हमारे pillows होते हैं to put our head or rest our head on it. And we have got something to cover ourselves. हम उसको quilt बोलते हैं या blanket बोलते हैं, जो हमें cover करने में. देखिए यहाँ पे इन्होंने कितने अच्छे से अपना quilt और blanket जो है bed के ऊपर बिछा के रखा है. So these are the things you should usually know. So let's revise. You've got windows, you've got curtains, then you've got a bed which has cushions, pillow, mattress. Mattress के बगैर तो बिस्तर होता ही नहीं. Mattress के ऊपर bed sheet के ऊपर bed spread के ऊपर आपका quilt,
फिर उसके बाद यू हैव गॉट एन आर्मचेयर, यू हैव गॉट अ रग अंडर द बेड, यू हैव गॉट सम रैक्स और शेल्व्स, यू हैव गॉट अ साइड टेबल वेयर यू कीप योर मोबाइल और योर बुक्स व्हेन यू गो टू स्लीप. So these are the things, beta, you should remember and know about the basic names of the things you see in bedroom. The room with many things, aisa room jiske andar dher ro cheeze hoti, limit hi nahi hoti hai, dher ro saman hota hai. Yes, that is our bathroom. Jab hum bathroom ki baat kare to usme bahut sari cheeze rakhi hoti hai, lekin basic cheeze kya hoti hai? सबसे पहले जो है हमारा शावर जोन, जहाँ पे हम शावर लेते हैं. मिरर, बिना मिरर के तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हमने अच्छे से नहाया कि नहीं, we have cleaned our teeth के नहीं. So this is the second part of it. Then you got mirror frame. Mirror frame मतलब जहाँ पे मिरर रखा है उसकी बाउंड्री. We have got a towel rack. Towel rack मैंने जहाँ पे अपना बेडिंग जाल हम रखते हैं. Yes, we have got a towel too. हमारे चाल जो है वो भी रैक पे हम रखते हैं. Then when you see you have got a pot, okay, जहाँ toilet seat, yes toilet seat उसको बोलते हैं. Toilet seat जो होती है उसके underneath होता है toilet bowl, मतलब जहाँ पे हम potty susu करते हैं. Yes, ये पूरे चीजों को हम toilet कहते हैं. और toilet जो होती है वो दो चीजों से बनी होती है, एक होता है toilet bowl और दूसरा होता है द सिस्टर्न. सिस्टर्न क्या होता है? जहाँ वाटर टैंक जो हमें फ्लश करने में मदद करता है उसके ऊपर अक्सर एक ढक्कन होता है, तो वो सिस्टर्न की लिड होती है. और हमारे टॉयलेट के ऊपर एक हमेशा कवर होता है जिसे हम कहते हैं टॉयलेट सीट. यस, उसके ऊपर कवर रहेगा तो टॉयलेट सीट कवर. ये अक्सर हमारे पॉट के ऊपर होते हैं. Then when we come to have a bath, we have got a bathtub or you can say a shower zone. Yes, shower head होता है, shower होता है ताकि हम बढ़िया hot water का मजा ले सकें. And usually we have got tiles over there, ताकि अगर छींटे भी उड़े तो हमारी दीवार जो है वो खराब नहीं हो. Then we have got window blinds. विंडो ब्लाइंड्स क्या होती हैं? ताकि जब हमें नहा नहीं रहे हो तो हम उसको पुल कर ले तो धूप आराम से अंदर आ जाए. जब हम नहा रहे हैं वी पुल इट डाउन. देन वी हैव गॉट टैप्स. टैप्स यानी जहां से पानी आता है, ठंडा पानी या गर्म पानी. देन वी हैव गॉट अ बेसिन. यस, बेसिन जहां पे हम ब्रश करते हैं, वी स्पिट आउट थिंग्स. यस. देन वी हैव गॉट अ लॉन्ड्री बास्केट जहाँ पे हम अपने मैले कपड़े डालते हैं. देन वी हैव गॉट अ बाथ मैट. बाथरूम में भी हमारे पास मैट होती है ताकि कभी गीले पने में हमारा हाथ पैर स्लिप नहीं हो. यस, हाथ नहीं पैर स्लिप नहीं हो. व्हाट आर द थिंग्स यूजुअली यू हैव इन द रैक्स? आपके पास मेजरिंग जग होता है, टूथब्रश होता है, टूथपेस्ट होता है, डैडी का रेजर होता है या इलेक्ट्रिक रेजर होता है, माउथ वॉश होता है, शेविंग फोम होता है, और क्यू टिप मतलब टंग क्लीनर होता है, हेयर ब्रश होता है, कॉम्ब होता है, यू हैव गॉट स्केल, वेइंग स्केल मतलब भैया वजन तो नहीं बढ़ा हमारा, यू हैव गॉट टॉयलेट पेपर, यू हैव गॉट टिश्यू पेपर. और छोटे बच्चे रहे तो बाथ टब में बाथ टॉयज होती है, शावर होता है, टैप फीसिट या टैप एक ही चीज होती है, मिरर होता है और बाथ मैट होती है ना. तो देखिए कितनी सारी चीजें होती है हमारे बाथरूम में. सबसे छोटा कमरा होता है लेकिन सबसे ज्यादा सामान वी हैव इट इन अ बाथरूम. लिविंग रूम. लिविंग रूम इज अ रूम वे यूजुअली सिट विद अ फैमिली. एक ऐसा रूम होता है जहाँ पर हम अपनी फैमिली के साथ बैठते हैं. यूजुअली वहाँ पे एक काउच, कंफर्टेबल काउच होता है और या रॉकिंग चेयर होती है, टेलीविजन लगा हुआ होता है एंड यू मोस्टली हैव पिक्चर्स ऑल अराउंड. यस, घर में जब तक के पिक्चर्स ना हो तो घर ब्यूटीफुल नहीं लगता. सो यू गॉट पिक्चर्स, यू गॉट अ क्लॉक, यू डेफिनेटली गॉट एन एसी टू मेक यू फील रिलैक्स एंड कंफर्टेबल. You might have a fireplace. Fireplace मतलब जो ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत बर्फ गिरती है, उस जगह को रूम को क्लीन करने के लिए we have got a fireplace. यहाँ पे लकड़ी रख के और आग लगाई जाती है, so this is called the fireplace. Then you've got the rocking chair. जितने ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं उन्हें रॉकिंग चेयर पे बैठना पसंद होता है. जैसे जब आप छोटे होते हैं ना, आपको क्रैडल में
पसंद करती है, यानी झूले में लेटना पसंद होता है। वैसे जब ग्रैंड पेरेंट्स बड़े बूढ़े हो जाते हैं तो उनको रॉकिंग चेयर पर बैठना बहुत पसंद होता है। You've got a television, you've got some plants around, you've got DVD player, then you've got an armchair to sit and relax, you could have a sofa also, it's not necessary you have everything. But yes, you can have these things to make you comfortable and cozy. Rugs are usually there, ताकि आप नीचे बैठ के relax कर सके, you can lie down, you can have, sit and put cushions under your hands. So these are the things we usually see in our living room. और it's not necessary कि ये सारी चीज़ें हर घर में living room में हो, लेकिन इसमें से अक्सर ज़्यादातर चीज़ें जो होती हैं ये living room में होती हैं. Now the best part of the house is the garden. हमारे घर को जो beautiful बनाता है, refreshing रखता है और उसको colorful या bright बनाता है, so that is our garden. Yes, gardens could be small or big. वो छोटे हो सकते हैं या बड़े हो सकते हैं. You can have ponds, you can have fishes, you can have aquarium, you can have a greenhouse. You can have n number of things depending upon your garden. आपके garden के size के हिसाब से आप कुछ भी चीजें अपने garden में रख सकते हैं. Like for example, I've just got pots in this garden. But when I go to my farmhouse, I have a very big garden over there. So I've got a greenhouse. Greenhouse मतलब एक ऐसा घर जिसके अंदर मैं बहुत सारे plants grow करती हूँ. A small pond. वहाँ पे मैंने fishes पाल के रखी हैं. Green grass, tall trees, and for sure मेरी safety के लिए I've got a fence also. मैंने अपने garden के घर के इर्द गिर्द जो है वो fence भी लगाई है. And I've got a slide so that I can slide on it. मेरे पास एक स्लाइड भी है ताकि जब मेरा दिल करे मैं उस पर फिसल जाऊँ. और वो ही नहीं, I've got a swing too. मेरे पास एक झूला भी है, a small shed जहाँ पे मेरे grandfather सारा सामान रखते हैं, पाइप रखते हैं और जो भी मुझे क्लीन करने के लिए टूल्स लगता है गार्डन में, all that is kept in the shed. And I've got a bird table too. मेरे नाना ने वहाँ पे एक बर्ड टेबल भी बनाई है so that he can feed the birds. So my dear children, आप भी अपने गार्डन में बहुत सारी इनमें से जो चीजें आपको लगी आप वो खुद बना सकते हैं या खुद उसको सजा के ब्यूटिफुल बना सकते हैं. प्लांट्स आर वेरी नेसेसरी टू कीप अस फिट एंड हेल्दी एंड टू कीप आवर एनवायरमेंट गुड. गुड यानी अच्छा रखने के लिए. अभी आप बहुत छोटे हैं लेकिन आपको ये चीज समझ में आना चाहिए कि प्लांट्स भी जो है उन्हें तोड़ के फूलों को तोड़ के फेंकना नहीं चाहिए, उल्टा हमें उनका ख्याल रखना चाहिए. वी शुड टेक केयर ऑफ देम एंड ग्रो एज मेनी प्लांट्स एज वी कैन. आई होप यू एंजॉयड इट एंड आई नो दैट यू नो मेनी थिंग्स फ्रॉम दिस. बट टू रिफ्रेशन एंड कीप अप योर वोकैबुलरी पार्ट, मेक श्योर यू यूज देम ऑन योर एवरीडे बेसिस. अब आइंदा से यू डोंट यूज इट इन हिंदी, यू शुड नो द नेम्स इन इंग्लिश टू. हिंदी में आता है तो इंग्लिश में आना भी जरूरी है. सो कीप रिमाइंडिंग, कीप ब्रशिंग योर सेल्फ एंड सी यू सून.